हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आप सबका स्वागत है सीखो सरल विद कीर्ति गोयल। ये मेरी फ्रेंड है सुरीली। हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे साउंड ऑफ वॉवल्स। साउंड ऑफ वॉवल्स, मैंने साउंड ऑफ वॉवल्स पे बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं ताकि आप अच्छे से समझ सकें, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबका लिंक दिया है। अगर आपसे कोई वीडियो मिस हो गई हो तो आप उन लिंक पर क्लिक करके देख सकते हो। डू सब्सक्राइब माय चैनल शाम दीवानी। बच्चों, मैं आज आपके लिए साउंड ऑफ ए की व्हील बना के लाई हूँ। व्हील एक्टिविटी आपको मेरे साथ बोलना है, ठीक है। सभी वर्ड्स को मेरे साथ बोलना है और वीडियो एंड तक देखना। ये सारे वर्ड्स मैंने एंड में दे दिए हैं ताकि आप अच्छे से पढ़ सको। लेट अस स्टार्ट। SAD सैड, SAD सैड। LAD लैड, LAD लैड। BAD bad, BAD bad। MAD mad, MAD mad। DAD dad, DAD dad। आप सभी प्यार करते हो ना अपने डैड से। PAD pad, PAD pad। HAD had, HAD had। आई होप सो आपको ये एक्टिविटी पसंद आई होगी। और मैंने वॉवल साउंड्स पे बहुत सारी एक्टिविटीज बनाई हैं जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप जाकर वहां पर भी वीडियोस देख सकते हो। Thanks for watching.